प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने संबोधन में राष्ट्र से कोविड-19 महामारी के खिलाफ लड़ाई जारी रखने का आग्रह किया था। राष्ट्र के लिए साफ सुथरी अपील के एक भाग में उन्होंने सभी को सलाह दी थी कि आयुष मंत्रालय द्वारा निर्धारित गाइडलाइंस का पालन करें ताकि हर कोई इस महामारी से लड़ सके। मंत्रालय द्वारा निर्धारित गाइडलाइंस आयुर्वेद के विज्ञान में अपनी जड़ें तलाशते हैं, जो स्वास्थ्य और सुखी जीवन के लिए प्रकृति के उपहारों के उपयोगों का प्रचार करता है। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आरतीज़ किचन पंजाबी तड़का। आज हम आयुष मंत्रालय द्वारा सजेस्ट किया हुआ काढ़ा बनाएंगे, जो कि हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है और बूस्ट करता है। अगर हमारी इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रॉन्ग है तो हम किसी भी रोग या वायरस से आसानी से लड़ सकते हैं और यह काढ़ा हमारे सर्दी, जुकाम, खांसी और जो भी इन्फेक्शन के कारण बहुत जल्दी कोल्ड हो जाता है उससे बचाएगा। तो चलिए हम काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए हमने 8 से 10 तुलसी के पत्ते लिए हैं, जो हमने धुल लिए हैं अच्छे से, और 2 छोटे टुकड़े दालचीनी के और 8 से 10 दाने काली मिर्च के लिए हैं। 2 हमने बड़ी इलायची ली हैं। अदरक का टुकड़ा लिया है। 1 इंच के करीब मुलेठी ली है। 1 तेज़पत्ता और 6 लौंग ली हैं। काढ़ा बनाने के लिए हम गैस ऑन करके पैन को गैस पे चढ़ा देंगे और हम 2 कप काढ़े के लिए 3 कप पानी डालेंगे। ये तीसरा कप पानी डाल रहे हैं। अब इसको हल्का सा बाउल कर लेंगे। इसमें जब बबल्स आने शुरू हो जाएंगे तब हम तेज़पत्ता और तुलसी डाल देंगे तोड़कर। इसमें बबल्स आने शुरू हो गए हैं। अब हम तोड़कर तुलसी डाल देंगे। तेज़पत्ता भी ऐसे ही हम तोड़कर डाल देंगे और बाकी मसाले को हम कूट लेंगे। ये देखो, हमने अदरक कूटने वाले में सब मसाले कूट लिए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे और गैस का फ्लेम एकदम स्लो रख के हम इसको 8 से 10 मिनट तक पका लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। आप शहद या चीनी भी डाल सकते हो। अब इसको हम स्लो फ्लेम में ऐसे ही पकने देंगे 10 से 12 मिनट तक, या फिर तब तक पकाएंगे जब तक ये 3 कप से 2 कप रह जाएगा। ये देखिए, काढ़ा हमारा रेडी हो चुका है। इसकी क्वांटिटी भी कम हो चुकी है। अब हम इसको छान लेंगे। ये हमारा काढ़ा रेडी हो गया है। आप इस बचे हुए मसाले में मसाला चाय भी बना सकते हो। इसी में चाय पत्ती, चीनी डालकर, पर ध्यान रखना तब आपको गुड़ नहीं डालना है, नहीं तो दूध फट जाएगा। अगर आप सर्दी जुकाम के अलावा बुखार का भी काढ़ा बनाना चाहते हो तो इसमें ही 8 से 10 इंच गिलोय की बेल को कूटकर इसी में मिक्स करके पका लो, तो वो बुखार में भी फ़ायदा करेगा। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। बाय बाय, टेक केयर।